बिसमिलीम्स असल वरह वर्क दीन फ़ितरत चैनल में खुश आमदीद आज का हमारा मौजू है दस ऐसी चीज़ें जिनसे रोज़ा टूट जाता है नंबर एक कान और नाक में दवा डालना नंबर दो कस्तन मुंह भर कर कय करना यानी जानबूझ कर मुँह भर कर कय करना नंबर तीन कुल्ली करते हुए हल्क में पानी चला जाना ये उस सूरत में है जब आपको याद हो कि आपका रोज़ा है और आप कुल्ली कर रहे हों और हल्क में पानी चला जाए नंबर चार औरत को छूने वगैरह से इंजाल हो जाना नंबर पाँच कोई ऐसी चीज निकल जाना जो आदतन खाई नहीं जाती जैसे लकड़ी लोहा कच्चे गेहूँ का दाना वगैरह नंबर छः लोबान या ऊद वगैरह का धुआं कसदन ना के हल्क में पहुँचाना बीड़ी सिगरेट हुक्का पीना भी इसी हुक्म में है नंबर सात भूल कर खा पी लिया और ये ख्याल किया कि इससे रोज़ा टूट गया होगा फिर कसदन खा पी लिया यानी भूल कर खा पी लिया और ये समझा कि मेरा रोजा टूट गया हालांकि इससे रोजा टूटता नहीं है लेकिन उसके बाद फिर जान कर खा लिया कि अब तो मेरा रोजा टूट चुका है तो इससे भी रोजा टूट जाएगा नंबर आठ रात समझ कर सुबह सादिक के बाद शहरी खा ली नंबर नौ दिन बाकी था मगर गलती से ये समझ कर के आफ्ताब सूरज गरूब हो गया है रोज़ा इफ्तार कर लिया तम्बी इन सब चीज़ों से रोजा टूट जाता है मगर सिर्फ कज़ा वाजिब होती है कफारा लाजिम नहीं होता नंबर दस है जानबूझकर बूझ से सोहबत करने या खाने पीने से रोज़ा टूट जाता है और कज़ा भी लाजिम होती है और कफ़ारा भी कफ़ारा ये है कि एक गुलाम आज़ाद करें वरना साठ रोज़े मुतवा यानी मुसलसल रखे बीच में नागा ना हो वरना फिर शुरू से साठ रोज़े पूरे करने पड़ेंगे और अगर रोजे की भी ताकत ना हो तो साठ मस्किनों को दोनों वक्त पेट भर कर खाना खिला दें आज शर्य गुलाम या बंदी कहीं नहीं मिलते इसलिए आखिरी दो सूरतें मतिन हैं याद रखिए कि रमजान अल मुबारक के रोज़े रखना इस्लाम का तीसरा फ़र्ज है जो इसके फ़र्ज़ होने का इनकार करे मुसलमान नहीं रहता और जो इस फ़र्ज़ को अदा ना करे वो सख्त गुनाहगार फासफ है रेफ़रेंस के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक का विजिट कीजिए बहुत शुक्रिया। शक्रिया वालेक व वबरकू